भाई अभी आप मतलब गांव कितने मतलब महीने कितने साल से गए हैं कि हाल फिलहाल में? अभी तो मैं फिलहाल गांव से आया 5 महीना हो गया। अच्छा 5 महीना हो गया। अभी हम रहेंगे दीपावली तक यहाँ पे। अच्छा दीपावली तक फिर गांव फिर चले जाइए? फिर 1 महीना 2 महीना घर पे रहते हैं, फिर चले जाते हैं। यही तो होता है, मैं भी बाहर का ही हूँ भाई साहब। क्या करें, घर का मजबूरी देख हाँ, हम लोग इधर बाकी 1-1 साल 1.5 साल रहते हैं। वही तो होता है। हम लोग का भी कोई आप जैसे बोले कि आपका उम्र कम है, हाँ हाँ आप बोले ना, हाँ। तो उसी वजह से हम लोग सोचते हैं कि हम भी लोग थोड़ा घूमने। हाँ आप देखिए ना भाई आपका जिम्मेवार होते हैं घर पर, घर में अकेला मैं ही बड़ा हूँ। हाँ मैं जब जो आपका